आज की इफ्तारी में मैंने बनाए थे चावल, बनाए थे, साथ चिकन बनाया था, चिकन तंदूरी, और उसके साथ ये मैंने बनाई थी सॉस, बहुत ही मज़े की ये वाली, और साथ था जी ये सैलड। ठीक है, इसके अलावा पकोड़े शकोड़े सब कुछ था, लेकिन मैं ये छोटी सी प्लेट आप लोगों के लिए तैयार की है। तो अगर आपने मेरे अच्छे अच्छे व्लॉग देखने हैं तो मेरे चैनल पे जाइए, वहाँ पे जाके सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे अच्छे व्लॉग देखिए। ठीक है, और इन चीज़ों की फुल रेसिपी आपको वहाँ पे मिलेगी, जल्दी से जाइए और ये देखिए। चिकन तंदूरी बहुत ही मज़े का था, तो ये मैंने अपने लिए प्लेट एक निकाली, तो मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बना दी। ठीक है,